मैक 10 एक ऐसी एसएमजी है जिसके ट्रिगर को दबाते ही कुछ ही सेकंड में इसकी मैगजीन खाली हो जाती है, क्योंकि इसका फायर रेट है इतना ज्यादा खतरनाक। लेकिन क्या है इसकी पूरी सच्चाई, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। मैक 10 जिसे इंग्राम M10 भी कहा जाता है, इसे गॉर्डन इंग्राम ने 1964 में डिजाइन किया था। ये एसएमजी काफी कॉम्पैक्ट और पावरफुल भी थी और इस एसएमजी में 45 ACP राउंड यूज होते थे। इसके अलावा मैक 10 का फायर रेट 1000 से 1200 राउंड्स पर मिनट तक का था, जो सुनने में तो काफी अच्छा लगता है, लेकिन ये इसके लिए एक ड्रॉबैक था, क्योंकि इसके इतने हाई फायर रेट की वजह से इसकी मैगजीन कुछ ही सेकंडों में खाली हो जाती थी और इसका रिकॉइल भी काफी हाई था, जिसकी वजह से इसे कंट्रोल करना काफी मुश्किल था। तो देखिए रियल वर्ल्ड में ये कैसी भी हो, लेकिन इसे कॉल ऑफ ड्यूटी, GTA, फ्री फायर, काउंटर स्ट्राइक और बैटलफील्ड जैसे गेम्स में काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। लेकिन अगर आपको ऐसा वेपन कंटेंट पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।